सर राइट मान से सो हाउ इज द एक्सपीरियंस बिकॉज ऐसी जो फिल्में होती है हॉरर जॉनर सबसे टू बी वेरी ऑनेस्ट हॉरर जॉनर में एक्ट करना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है बिकॉज सो मेनी एक्सप्रेशंस आर इन्वॉल्वड सो मेनी इमोशंस आर इन्वॉल्वड तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा I think it was a very adventurous experience and the star cast was amazing. The team was very cooperative and so the film revolves around a character called Simran. Her spirit is trapped in her painting and then aap log dekhenge to mujhe yakeen hai ki aap log ko ye bahut pasand aayegi. Alright, so Mansi, because this has been your first film and there are people who have been in the industry for quite some time now. Like we have Gary Chahal, we have Surendra Palji and we've had Zubair K. Khan. So, ऐसे आर्टिस्ट जो इतना काम कर चुके हैं उनके साथ काम करने का आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा? It was difficult to cope up because their experiences, their acting, it speaks. But then everybody was very cooperative. The team was amazing gradually, so I was able to cooperate. And then the film went well. Okay, fantastic. So now we have here one of the leading ladies of the film. A big round of applause for her. Now, please tell us, please stay. I would like to call upon Mr. Zubair K. Khan. A very young talent who's done 7-8 films already and he's a part of this film and he plays the lead, the protagonist in the film. So I would just want to know that you've done so many films and doing a horror film like this, a romantic horror film like this, how was the experience? Before I start, I'm very honored firstly, I'm very, good afternoon and all. See, I'm very connected to this film because this film has taken so much time and so much effort and so much of hard work of each and every crew and each and every member, including actors. You guys have seen the trailer and trailer manager dekha tha to I was like hell. I was like actually speechless because I didn't expect that this much high of the Sanjeev bhai itna acha bana lenge. But yes, horror is a different thing. I have done horror in television and whenever an actor associates with any project, I always feel like this, that the film should be good, the team should be good, and I always try to make families instead of films. So, mere liye to bahut hi acha experience tha, and jab result banke aaya, when I was giving takes and I was shooting, and itna zyada hum log ne effort dala, itni zyada mehnat kari, the film has been shot in Nainital and Mussoorie. And I remember Mansi ke saath jab main gana shoot kar raha tha, toh it was I guess 3 degrees Celsius and I was shivering like anything and I was shooting and Sameer and Sanjeev sir jo mere saath mein pure time rahe hain wahan pe un logon ne itna cooperate kiya because as an actor agar aapko itna achhi team milti hai to 100% result acha aata hai and I remember is film ke liye maine ek din mein 28 ghante shoot kiya tha and continuously 28 to 29 hours mujhe kab shooting ki maine mujhe pata bhi nahi laga and itna acha result hai jo aap sab log ne dekha so I'm honored and thank you so much sir thank you so much our producers jinhone itna zyada trust dikhaya thank you so much to the directors thank you so much to the team the cinematographer the choreographer everyone sabka itna combined effort nikla so I'm very happy and ye film release ho rahi hai so zarur ja ke dekhe All right, thank you so much. And as you say, कि नैनीताल और मसूरी में 3 degrees temperature में shoot करना मतलब a big round of applause for them because they worked really really hard to make films possible. Each and every one, I guess. Yes, so each and every technician also. Yeah. Yes, so everybody works really very hard. जो हमें ये trailer देखते हैं, हम इसको सिर्फ 2 seconds या 30 seconds में देख लेते हैं और हमें लगता है अच्छा film बनी है. But what goes behind it is the thing that you really have to applaud for. So now, as we all know that a film cannot be started or initiated if we do not have a great director and a writer and a producer to back it up. So a big round of applause. With a big round of applause, I would like to call upon stage the director and the writer of the film, Mr. Sanjeev Rajput. Please be here. तो सर आप फिल्म के राइटर भी हैं और डायरेक्टर भी हैं और ये जो हॉरर का जो जॉनर है सो ये बेसिकली ये जो जॉनर है आजकल की फिल्मों के तौर से थोड़ा हटकर है क्योंकि आजकल बायोपिक्स बन रही हैं हिस्टोरिकल फिल्म्स बन रही हैं और एंटरटेनमेंट फैमिली ड्रामास बन रही हैं पर जॉनर हॉरर हमेशा चलता है तो इसका ख्याल आपको आइडिया सबसे पहले कब आया कि मैं एक हॉरर फिल्म लिखूंगा और बनाऊंगा एक्चुअली फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू थैंक यू सो मच आप सब लोग यहाँ आए और इतना सारा प्यार दिया मेरे को सबसे पहले जो आइडिया जैसे मैडम ने पूछा कि इट्स माय फर्स्ट फिल्म मैं कह सकता हूँ कि इससे पहले मैंने छोटा प्रोजेक्ट किया था एंड देन इट्स माय फर्स्ट एंड कांग्रेचुलेशंस मैं बहुत सबसे पहले तो सबको थैंक्स बोलूँगा जो मेरे टीम मेंबर्स हैं उन्होंने मेरे को बहुत कोऑपरेट किया एज टोल्ड जुबैर के खान
he worked 28 hours continue. At that time, three temperature था, minus में भी था वहाँ temperature, तो बर्फ भी गिर रही थी कहीं कहीं. तो हम लोगों ने इतना जो है सब लोगों ने मिल करके मेहनत की इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए. और जब मुझे आइडिया आया उस टाइम पर मैं इस लाइन में नहीं था एग्जैक्टली. आई वॉज डूइंग ग्रेजुएशन देन, प्रिपरेशन भी मैं कर रहा था आई ए एस की उस टाइम पर. आई ए एस की प्रिपरेशन के साथ साथ मेरे को एक आइडिया आया कि मुझे फिल्म लाइन में जाना चाहिए. एक बंदे से मिला और उसने मुझे फॉर्म भरने के लिए बोला था एग्जैक्टली कि इस लाइन में भी कोर्सेस होते हैं. आई डोंट नो अबाउट दैट कि मुझे पता नहीं था इस लाइन में कोर्सेस होते हैं. और तब मुझे लगा कि मुझे भी इस लाइन में जाना चाहिए एंड डिसाइडेड. और तब मैंने फिल्म लिखी वांटेड दिस एंड बहुत अच्छी लिखी सर, ट्रेलर से पता चल रहा है. अभी राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर हिम. बहुत अच्छी लिखी और आपने बहुत अच्छा डिसीजन लिया दैट आप आईएएस की प्रिपरेशन करते करते फिल्म लाइन में आ गए. थैंक यू सो मच सर. नाउ एज वी ऑल नो दैट विदाउट अ प्रोड्यूसर अ फिल्म कैन नॉट बी कंप्लीटेड, इट कैन नॉट बी इनिशिएटेड. कंप्लीटेड तो बहुत बात की बात है, इट कैन नॉट बी इनिशिएटेड बिकॉज हर चीज के लिए पैसा लगता है बस. यस, सो वी हैव विद अस अ वेरी यंग, अ वेरी टैलेंटेड एंड अ वेरी चार्मिंग प्रोड्यूसर अमंगस्ट अस, who is the producer of the film, Mr. Nitin Dikshit, and he's also made a, by the way, he's also made a cameo in the film. A big round of applause for him. So, Nitin ji, aap itne young hai aur aap producer hai. सब एज के सब एक्टर मिलेंगे आपको, राइटर भी है. यंग प्रोड्यूसर्स का भी एक बेंच मार्क होना चाहिए. हम आगरा के हैं, कुछ यूनिक ही करते हैं. तो सर, ये जो आपने नितिन जी ये जो पिक्चर बनाई, आपने इस पिक्चर में पैसा लगाया एंड आपने इसमें एक छोटा सा कैमियो भी किया, तो प्रोडक्शन के साथ साथ आप एक्टर का बनने का भी ख्याल रखते हैं? जी मैम, कैरेक्टर को मैंने इसमें प्ले किया है बिकॉज माय फादर इज नॉट हियर, मिस्टर रविकांत दीक्षित, इसलिए मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ उनका. तो मैं इसमें भी एक छोटा सा मेरा इसमें कैरेक्टर है. इस मूवी के लिए बहुत कुछ हुआ और सब कुछ एक्सपीरियंस लाया कि कुछ अच्छे भी होते हैं कुछ बुरे भी होते हैं. सर ने वही कहा, संजीव सर ने, कि माइनस में टेम्परेचर था और उन्होंने शूट भी किया 28 आवर्स. सुबह के खान सर ने बहुत कोऑर्डिनेट किया, बहुत सब ने सपोर्ट किया, मूवी कंप्लीट हुई. ट्रेलर कैसा लगा सबको? तो ट्रेलर जब अच्छा लगा तो सर मूवी भी देखना चाहिए. अब इन्हीं लोगों से प्रोड्यूसर बड़ा बनता है ना. So he's not just young, but he's also very confident. So that's fantastic. Thank you so much. Well, I would like to tell you that we do not have the entire star cast of the film, unfortunately, because of their busy schedules and dates, non-availability of dates. But I would still want to announce their names. We have in this film Zubair K. Khan, who's with us, Krishna Chaturvedi, Diana Khan, Gary Chell, Mansi Gupta, Nitin Dikshit, and Surendra Pal Singh ji, Sunny Thakur, and we also have a very charming and a very young actor who's a budding actor. He's present here with us, Sharan Anandan. A big round of applause for him. So he's playing one of the characters in the film. I think you're playing the friend of the protagonist. Yes. Yeah. So is this your first film? Absolutely. Looks like, because you look like somebody who is, this is his first film. So tell me one thing, how was your experience shooting a pehli picture ki, wo bhi bhoot ki? Absolutely. I was really very scared and very nervous because it's my first film, as you know, and I was lacking experience. So now when I started working with such a talented cast, such a known cast, even Gabi Chahal, Surendra Pal Singh ji, so you know, they really boost your confidence by performing and you really learn a lot from them. So after shooting for this film, touch wood, I've picked up a lot of projects. And it's thank you to Mr. Sanjeev sir, Mr. Ravikant Dikshit, Nitin. And your hard work as well. Absolutely. Everybody's worked hard. Even a spot boy has worked hard. Even a producer has worked hard. Everybody's worked hard. I remember when I came on the set for the shooting and his scene was going on. Or is bande ne, I guess, bahut zyada uchi height se, mountain se, and he was on cable or he got himself scratched up all over the body. And but because his death scene was shooting and it was fab. I was very happy and when I was seeing the enthusiasm of this kind of actor, I was like, man, mujhe aur zyada hard work karna padega set mein. Because hats off to him, hats off. So we have an actor, a budding actor, his first film and he got scratched all over his body because he was shooting a death scene. So that is something commendable. A big round of applause for him.
Thank you so much, the star cast. I would request you to please stay here. And I would also want to call upon stage one of the actors that we have here. He introduced himself as Rudra to me, and this is his first film. A big round of applause for him. Okay, Rudra. So, सबने अपना अपना एक्सपीरियंस बताया कि किसी को तो बॉडी पे स्क्रैचेस आ गए, कोई 3 डिग्री, हाँ किसी ने बहुत बहुत घंटे शूट किया. आपका एक्सपीरियंस कैसा था, क्योंकि ये आपकी पहली पिक्चर है, राइट? और बहुत मजा आया बिल्कुल शूट करने में, क्योंकि वहाँ यहाँ पे कृष्ण चतुर्वेदी नहीं है, इसलिए बहुत मस्ती शन भाई का साथ बहुत मस्ती. और मेरा करेक्टर भी ऐसा कुछ था समीर का, वो तो मस्ती करता था, थोड़ी बहुत मस्ती, भूत से डरता नहीं है, हाँ आज आने दे भूत को, तो उस तरह का करेक्टर था. तो मैंने बहुत इन्जॉय किया, बहुत इन्जॉय किया. मतलब आप ही थे अकेले जो भूत से पंगे ले रहे थे, बाकी सब डर रहे थे. अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है. तो अभी ग्राउंड को क्लोज, क्योंकि अकेले हैं इस पूरी स्टारकास्ट में जिन्होंने भूत से पंगा लिया है, जो आसान बात नहीं है. तो थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, एंड थैंक यू. अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर द एंटायर स्टारकास्ट, द क्रू, एवरीबॉडी, द प्रोड्यूसर, द डायरेक्टर, द राइटर एंड द आर्टिस्ट हु वर्क्ड, एंड कांग्रेचुलेशंस एंड ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ यू. एंड नाउ मीडिया, यू, वी आर ओपन फॉर क्यू. Very hard working as well. He's very down to earth, very enthusiastic, and very positive towards all the people, no matter what. That's great. So that quality, I guess, every actor, every human being should have. That's very great. So, बहुत कम देखने को मिलता है यार, आपस में आर्टिस्ट एक दूसरे की इतनी तारीफ कर रहे हैं. This is all the teamwork. This is all the teamwork. That's what I said. We don't make films. We make families. That's fantastic. So now, media, you're open for Q&A, and it was lovely interacting with all of you. Have a good evening and enjoy the trailer. Basically, I'll start with the name only. Because Haunted Hills नाम है, तो Haunted Hills से related hills पे ही कुछ ना कुछ हो रहा है, ऐसा हम लोग दर्शाते हैं. But regarding my character, I have played Rohit. और this is a story based on honeymoon couple, जो honeymoon के लिए hill resort पे आते हैं, and उसके साथ में बहुत सारी चीज़ें हैं जब उनके साथ में twist होता है, और बहुत unfortunate events होते हैं, और फिर किस तरीके से आगे film mold लेती है, और जब आप film देखेंगे तो समझ में आएगा. But yeah, I have played Rohit. So the film revolves around a character called Simran. Her spirit is trapped in a painting. बहुत चुलबुली सी लड़की है, और काफ़ी romance दिखाया है फिल्म में पहले, उसके बाद horror दिखाया, दो sides दिखाई हैं एक ही character की. So yes, एक girl के काफ़ी sides दिखाए हैं, double sides भी दिखाए हैं, and then negative characters भी हैं. So it's a interesting characters. के अलावा मैं बताना चाहूँगा, because the story starts with the song, and beautiful songs are there. Yeah, मोहम्मद इरफान ने गाया है, पलक मुचाल का गाना है, बहुत ब्यूटिफुली दे हैव पिक्चराइज द सॉन्ग, जिससे रोमांटिकली, बिकॉज वी आर कमिंग ऑन वैलेंटाइंस, सो किस तरीके से रोमांस हॉरर में टर्न हो जाता है. तो व्हेन यू वॉच द फिल्म, आप लोगों को समझ में आएगा कि इंटेंसिटी जो फिल्म का ग्राफ है वो इवेंचुअली 0 से 10 पे जाता है. इसलिए पहली फिल्म है. मुझे काफी लकी थी मैं. मेरा पहले मैंने MBA किया, लंदन से कम्प्लीट किया, मेरा इतना ऐसे कोई एसर्च था नहीं उसमें. देन मुझे इतना इंटरेस्टिंग कैरेक्टर प्ले करने को मिला, एकदम से लाइफ चेंज हो गई इस कैरेक्टर की वजह से, इस मूवी की वजह से. और बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस रहा है. हॉन्टेड सीन्स रात को शूट करना, जैसा जुबेर ने बताया, 28 आवर्स शूट करना, इट वाज डिफ़िकल्ट, बट देन उससे अपना स्पिरिट पता चला. सो यस, इट वाज an amazing because it's very hard to maintain the expressions. Yeah. aapka aap thand mein kukad rahe ho aur aap expressions mein smile kar rahe ho. Yeah. So that's actress job, but yeah, this is a very different experience, and I guess she has loved it, I have loved it. Yeah, there are lots of films which just come on the same subject, you know. Yeah. The thing is, what we're seeing is, yeah, yeah, we, you know, log yeah, hote yeah, hain yeah, ek hill station par jaate hain, yeah, the haunted house. Yeah. So what do you mean, actually is film mein different is na, we haven't shown the soul basically, spirit dikhai hi nahi, spirit dikhai hai to uska
हार्डली एक या दो सीन्स होंगे. हम लोगों ने इट्स अ पजस काइंड ऑफ स्टोरी. इट्स नॉट द स्टोरी काइंड ऑफ द स्पिरिट ही सब कुछ डिस्ट्रॉय कर रही है. इट्स बेसिकली विच डायरा हैज पोर्ट्रेटेड सो वेल और उसके अंदर आती है स्पिरिट. तो बिकॉज ये जो जर्नी है, एक कहानी स्टार्ट होती है कि एक अधूरा सपना था उसका, एक लड़की का जो पेंटिंग बनाना चाहती थी. उसके अंदर पेंटिंग के अंदर वो बना नहीं पाती, अनफॉर्चुनेटली शी डाइड. तो वो जर्नी दिखाई है और हम लोग ने ये मसाला नहीं दिया कि बिल्कुल इंग्लिश टच है और बिल्कुल हॉन्टेड. इट्स अबाउट ऑन एंड ऑफ हॉन्टेड है और बिकॉज रोमांस भी है, फ्रेंड्स का जलब भी है. तो इस स्टोरी में यही डिफरेंट बताना चाहूँगा कि ये डिफरेंट इसलिए क्योंकि ये फिल्म इट्स नॉट ओनली हॉरर, इट्स अ रोमांटिक हॉरर. तो आपको रोमांस भी देखने को मिलेगा, फ्रेंडशिप भी देखने को मिलेगी, पीपल स्टैंड फॉर डिफरेंट पीपल, एक दोस्त दूसरे दोस्त के लिए कितना खड़ा होता है वो देखने को मिलेगा. तो और फिर एंड में किस तरीके से साथ में मिलके उस चीज से लड़ा जा सकता है. तो इट्स काइंड ऑफ लेसन वी आर गेटिंग. Zubair, you're the only experienced person in the director, Yendra, lots of other cast members, jinki pehli film hai. Yeah. Kitna acha raha, kitni unke sath bonding thi, ya fir because sometimes difficult layer. See, actually, I have done a TV also, और मेरी लास्ट फिल्म दोस्ती की साइड इफेक्ट थी तो उनमें हादी अली अबरार ने डायरेक्ट की थी. वट आई बेसिकली मैं डिफरेंट डायरेक्टर्स के साथ काम इसलिए कर लेता हूँ बिकॉज इन द टी वी ऑल्सो यू नो इफ नो यू नो योर कैरेक्टर वेरी वेल और आप कैरेक्टर को पकड़ के चलते हो तो डायरेक्टर्स चेंज होते रहते हैं 3 महीने में 4 महीने में. बट इफ यू आर इन योर कैरेक्टर डजेंट मैटर हु इज डायरेक्टिंग इट. एंड यू नो आई ऑलवेज से दैट कि अगर मैंने भी कभी एज अ न्यू कमर स्टार्ट किया था फ्रॉम टी वी टू फिल्म एंड एवरीवेयर. सो I always feel के as a newcomer feel ना करा के एक family वाला feel करा के बनाई जाए कोई सा भी project, चाहे TV हो चाहे films हो, वो बहुत अच्छा निकल के आता है. और as an actor मुझे मानसी के साथ काम करने में या संजीव सर के साथ काम करने में कोई ऐसा झिझक नहीं हुई क्योंकि family बन गए थे, team up हो गई थी, साथ में खाना होता है, dinner होता है, breakfast होता है, तो अच्छा लगता है. But I never thought that I'm working with a newcomer. They are already trained. वो जहाँ से भी आए ना already trained हो गया. तो always felt like that because in the song रात को जब हम लोग शूट कर रहे थे आई हैवेंट एक्सपेक्टेड कि मानसी बिकॉज आई डेंट नो हर मानसी इतना अच्छा एक्सप्रेशंस के साथ में पूरा सॉन्ग शूट कर लेगी रात को. एंड अभी भी वेन एवर वी डिस्कस ऑलवेज अप्रिशिएट हर कि ये इसने बहुत अच्छा काम किया एज अ न्यू कमर. ये गाने में लगी ही नहीं है जो भी आप गाना लॉन्च होगा, ट्रेलर लॉन्च हो चुका है, सॉन्ग्स लॉन्च होने के बाद, म्यूजिक लॉन्च होने के बाद आपको देखने को मिलेगा कि शी डजेंट सीम लाइक अ न्यू कमर इन द सॉन्ग. सो वही चीज़ हम लोग ने सीन में की है तो कभी नहीं. और या डायना के साथ में अनफॉर्चुनेटली सीन्स नहीं हूँ बट वी आर देयर ऑन द सेट्स. और मैं ऐसा एक्टर हूँ जो नए के साथ में भी सीखने की कोशिश करता हूँ, पुराने के साथ भी सीखने की कोशिश करता हूँ. सो या इट वाज फन. लास्ट क्वेश्चन मानसी, हाउ द म्यूजिक ऑफ द फिल्म लाइक, क्या द म्यूजिक इज अमेजिंग. एक्चुअली मुझे लगा नहीं था, लाइक मेरी पहली फिल्म है और इतना अच्छा मुझे म्यूजिक मिलेगा, मैं इतना लकी होंगी. उस म्यूजिक में काम करना ही मेरे लिए एक्चुअली बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी एंड आपको डेफिनेटली वो पसंद आएगा. कोई मुझे बोले कि यार मेरा जो बचपन से मैं गाना गा रहा हूँ और सोनू निगम की आवाज़ में मैं गाना गा पाऊँ तो आई विल बी वेरी ब्लेस्ड एंड शी इज वेरी लकी. शी इज वेरी आई मीन लाइक शी हैज संग द सॉन्ग ऑफ पलक मुच्छल जिसका इतना बड़ा नाम है, इतने बड़ी हिट है. तो बिकॉज वेन वी आर परफॉर्मिंग ना हम लोग को पता नहीं लगा क्योंकि वो फील होते हैं. ये दो गाने हैं फिल्म में, एक्चुअली 3 गाने हैं, एक तो क्रेडिट्स में है, बट जो 2 गाने हैं वो फील होते हैं. तो मुझे लगा ही नहीं कि मैं फील करके नहीं गा रहा हूँ. आई फेल्ट द सॉन्ग्स इवन बिकॉज मेल सॉन्ग इज ऑफ मोहम्मद इरफान जो मैंने गाया है फिल्म में और जो इनका है वो पलक मुच्छल का है. तो नेवर फेल्ट लाइक के मतलब इट वॉज वेरी गुड एक्सपीरियंस. Absolutely. I expect this only कि आप लोग this February the film is releasing, आप लोग जाएँ देखें, हम लोगों की मेहनत देखें, 28 घंटे एक दिन में शूट कैसे करते हैं वो देखें और गाना देखें. गाने बहुत अच्छे हैं फिल्म के और स्टोरी लाइन है. अभी ट्रेलर आप लोगों ने देख लिया है, इवन द मोशन पोस्टर इज आउट एंड द पोस्टर इज आउट. सो देखेंगे तो मजा आएगा. सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई हो अपनी फिल्म के लिए हॉन्टेड हिल्स, जैसा आपने लिखी है और आपने कहा था कि अलग आप आईएएस के लिए कुछ करने जा रहे थे लेकिन हम कह सकते हैं कि वो मतलब ये चाह नहीं रहे थे कि डायरेक्टर लेकिन बन गए. या या सबसे पहले तो वो उसके बारे में बताया और ये हॉरर वाली स्टोरी के बारे में. Yeah, yeah. Actually, first of all, I would like to tell you, thank you so much to all. And as अभी आपने बताया कि मैं आई एस के लिए प्रिपरेशन कर रहा था. एक्चुअली मेरे फादर का ड्रीम था कि मैं आई एस बनूँ और मेरी फैमिली के अंदर कोई अभी तक बहुत अच्छे लेवल पर कोई आधिकारिक तौर पर नहीं था. तो माई फादर ऑलवेज मुझे बोला कि तुम आई एस की प्रिपरेशन करो एंड आई वॉज डूइंग इट इन डेली. एंड एट दैट टाइम मेरा एक फ्रेंड मुझसे मिलता है और उसने मुझसे कहा कि सर वो एक्चुअली फॉर्म था वो इंग्लिश में था एंड ही वॉज अनेबल टू प्रॉपरली उसे रीड करने में और उसे फिलअप करने में उसे प्रॉब्लम थी.
तो उन्होंने मुझे फॉर्म दिया और उस फॉर्म को मैं फिलअप करते करते एग्जैक्टली आई डायरेक्टली आस्क हिम कि यार फिल्म लाइन इस इंडस्ट्री के भी कुछ कोर्सेज होते हैं क्या. तो उसने कहा यार ऑफकोर्स वाई नॉट. तो मैंने वो देखा तो मेरे को वो थॉट आया कि क्यों ना कुछ अलग किया जाए और फिल्म इंडस्ट्री इज़ डिफरेंट. एंड देन आई डिसाइडेड कि मुझे इस लाइन में जाना चाहिए. उसके बाद मैं नोएडा में मैंने प्रिपरेशंस किया डायरेक्शन के लिए. एंड देन और उसी टाइम पे मैंने सोचा कि मुझे कुछ डिफरेंट करना है. एंड मैंने फिल्म लिखी हॉन्टेड हिल्स. इसको लिखने में चीज़ें मैंने उसका भी एक्सपीरियंस लिया एज ए राइटर डायरेक्टर. मैंने सारी चीज़ों का एक्सपीरियंस लेने के बाद देन मैंने लिखा और आई होप कि इस तरह की फिल्में एक्चुअली हमने बहुत सी फिल्में देखी हैं जहां पर यू नो जैसे या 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 पूछा कि ऐसे दोस्त जाते हैं वो हिल स्टेशन होता है या ऑफ कोर्स एक बंगला होता है हॉन्टेड होता है. तो व्हाट यू ट्राइंग टू शो समथिंग डिफरेंट एग्जैक्टली यू आर राइट. सो मेनी मूवीज आर इन आर इंडस्ट्री बट इसके अंदर एक स्पेशल थिंग है कि जहां हम लोगों ने शूट किया है इट्स अ रियल लोकेशन एंड सो मेनी हैपनिंग्स. ये हम लोगों ने क्लाउड एंड में शूट किया है मशहूरी में. वहाँ ऑलरेडी कुछ ऐसी घटनाएं हुई थी जहाँ लोग कुछ लोग गए उनको फील हुआ. एग्जैक्टली मैं खुद उस चीज़ को एक बार एक्सपीरियंस कर चुका था. बट कहना कि जब एक राइटर होता है तो उसको मिक्सिंग करके कुछ अलग डिफरेंट तरीके से लिखता है. तो क्योंकि वो जो लोकेशन है क्लाउड एंड बहुत ब्यूटीफुल लोकेशन है एज़ वेल वो एक टूरिस्ट प्लेस भी है. लोग वहाँ जाते हैं जाने के बाद इंजॉय करते हैं. बट वो थोड़ा हॉरिफाइंग है लोगों को वहाँ जाने के बाद कुछ फील होता है कि यहाँ कुछ ऐसा है. देन आई डिसाइडेड कि मेरे को हॉरर करना चाहिए और कुछ रियलिस्टिक लोगों के सामने लाना चाहिए. एग्जैक्टली आई वुड लाइक टेल यू कि मैंने आईएएस का एग्जाम दिया भी. मैंने प्रीलिम्स दिया और प्रीलिम्स के बाद में देन आई वॉज प्रिपरेशन फॉर प्रिपेयरिंग फॉर अ मेंस. बट सडनली आई चेंज्ड कि आई हैव टू गो इन दैट. कोई फिल्म बनने है कुछ इस पर बनेगी एक्चुअली ऐसा लग रहा है आगे सर मे बी आई कांट से बट कोशिश. नितिन जी यू आर द प्रोड्यूसर एंड यू एक्टेड आल्सो द फिल्म. यस मैम. कमर्शियल एवरीथिंग लाइक हैज टू बी सीन. व्हाट डिड यू रियली थिंक अबाउट दिस फिल्म एंड यू केम एज अ प्रोड्यूसर फॉर दिस. सर हॉरर मूवी का बनाने का रीजंस था सबको बचपन से किसी किसी का होता है कि मेरे को ये पसंद है मुझे रोमांटिक सीन्स पसंद है मुझे एक्शन मूवी पसंद है. बचपन से था कि मुझे हॉरर मूवी पसंद थी और हॉरर मूवी में ही मुझे वर्क करना था. इस वजह से ये हॉरर मूवी की थोड़ा सा डिफरेंट था सबके. हाँ आपने सही कहा कि हॉरर मूवी सबकी एक जैसी होती है रोमांटिक सीन्स और वो कपल्स अलग अलग टेक्सचर्स होता है अलग एडिटिंग होती है अलग लोकेशंस ली थी हमने. इस वजह से काफ़ी कोऑर्डिनेट किया था सर ने. अच्छा काफ़ी अच्छा किया था बनना कैसा रहा सर. काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था कि हाँ प्रोड्यूसर बनना. काफ़ी घर वालों को मतलब कोऑर्डिनेट डैडी को समझाना घर वालों से मिलना. एक्चुअली मेरी जॉइंट फैमिली है सब बिजनेसमैन थे तो फिर इस लाइन में प्रोड्यूसर ही आना पड़ा. अभी प्लानिंग कैसे है थिएटर्स कितने मिल रहे हैं क्योंकि फिल्म बन जाती है पर उसका प्रमोशन एंड देन अगेन गेटिंग अ थिएटर्स. यस वो उसके लिए किस तरह से वर्किंग आउट हो रहा है. 100 प्लस थिएटर है. हाँ या वी आर प्लानिंग फॉर थिएटर्स नाउ राउंड अप. अभी 200 टू 250 थिएटर्स वी आर गोइंग फॉर प्लानिंग फॉर दैट एंड आई होप सो दैट वी विल बी बेटर कुछ ना कुछ बेटर रिजल्ट्स होंगे. और आप सभी का प्यार रहेगा तो थैंक यू सो मच. वी विश यू ऑल द बेस्ट. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच.